સુરતના સુરક્ષાકર્મી જીતેન્દ્રસિંહ રાઠોડના દેશપ્રેમને પીએમ મોદીએ મન કી બાત કાર્યક્રમમાં બિરદાવ્યો સુરતની એસપીએનઆઇથી કોલેજમાં સુરક્ષાકર્મી તરીકે ફરજ બજાવતા જીતેન્દ્રસિંહ રાઠોડ છેલ્લા ઘણા વર્ષોથી શહીદ જવાનોની માહિતી એકત્ર કરી રહ્યા છે તેમણે 2500 શહીદોના માતાપિતાના ચરણોની માટી પણ એકત્ર કરી છે અને 23000 થી વધુ શહીદ જવાનોના ફોટોગ્રાફ સાચવ્યા છે તેવું આજે પણ શહીદોના પરિવારો સાથે સંપર્કમાં છે અને તેમને નિયમિત પત્રો લખે છે वडा प्रधान नरेंद्र मोदी मन की बात कार्यक्रम में जितेंद्र सिंह राठौड़ अनोखा प्रयासों ना देश प्रेम ने नोंद ली थी मेरे प्यार देशवासियों सूरत में रहने वाले जितेंद्र सिंह राठौड़ के बारे में जानकर आपको बहुत सुखद एहसास होगा मन गर्व से भर जाएगा जितेंद्र सिंह राठौड़ एक सिक्योरिटी गार्ड है और उन्होंने एक ऐसी अद्भुत पहल की है जो हर देशभक्त के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है पिछले कुछ वर्षों से वो उन सभी जवानों के बारे में जानकारियां जुटा रहे हैं जिन्होंने भारत माता की रक्षा में अपने प्राण न्योछावर किए हैं आज उनके पास प्रथम विश्व युद्ध से लेकर अब तक शहीद हुए हजारों वीर जवानों के बारे में जानकारियां मौजूद है उनके पास शहीदों की हजारों तस्वीरें भी हैं। एक बार एक शहीद के पिता की कही गई बातें उनके हृदय को छू गई शहीद के पिता ने कहा था बेटा गया तो क्या हुआ वतन तो सलामत है ना इस एक बात ने जितेंद्र सिंह जी के मन में देशभक्ति का एक अद्भुत जुनून भर दिया आज वो कई शहीदों के परिवारों के संपर्क में है उन्होंने करीब ढाई हजार शहीदों के माता पिता के चरणों की मिट्टी भी अपने पास लाकर रखी है ये सशस्त्र बलों के प्रति उनके गहरे प्रेम और जुड़ाव का जीवंत उदाहरण है जितेंद्र जी का जीवन

आपके द्वारा जो शहीद जो है उनका कुछ संग्रह किया गया है कितने अभी तक शहीदों का वो अपने सब संग्रह साल उन्नीस सौ 1999 करगिल युद्ध के समय मैं देश का एक आम नागरिक था उस समय मैं सेना में शामिल होने के लिए भर्ती देख रहा था अपने पुरखों और पिता की भांति एक इंच हाइट कम होने की वजह से छट गया सेना में शामिल नहीं हो पाया उस समय युद्ध काल के दौरान मेरे हाथ में एक समाचार पत्र आया उसमें मैंने पढ़ा बेटा गया तो क्या हुआ वतन तो सलामत है संग्रह करने लगा युद्ध के समय से छब्बीस वर्ष हो गए मुझे शहीदों की जानकारी को संग्रह करते हुए आज मेरे पास में दो लाख और सात हजार शहीद जवानों की जानकारी है युद्ध काल के दौरान उस समय हमारे देश में मोबाइल फोन नहीं थे तो शहीद जवान की लिखी हुई अंतिम चिट्ठी जवान के शहीद होने के बाद घर पर पहुंची उसमें लिखा है पिताजी मैं यहाँ ठीक हूँ आप कैसे हो लिखना तभी से मैंने प्रण किया कि ये शहीद जवान की अंतिम चिट्ठी नहीं है और तभी से मैं उनके परिजनों को पत्र लिख रहा हूँ आज पत्र लिखते हुए देश भर के पंद्रह हजार पांच सौ शहीद परिवारों से मेरा फोन पर संपर्क है शहीद परिवारों को पत्र देकर उनके फोटो कलेक्ट करते हुए आज मेरे इस शहीद संग्रह में तेईस हजार और एक सौ छप्पन शहीद परिवारों के शहीद जवानों के फोटोज हैं और इस संग्रह में तीन के लगभग कोई शहीद जवानों की इसमें मूर्तियां हैं 2010 के साल में जब मेरी पत्र लिखते हुए एक आंख खराब हुई तो मैंने आज अपने शहीद संग्रह में 5000 पत्र एडवांस लिख के शहीद परिजनों को पोस्ट करने के लिए लिख के रखे हैं आज देश के प्रधानमंत्री तक मेरी आवाज पहुंची है मेरे मन में खुशी है एक चौकीदार का जिक्र देश का प्रधानमंत्री कर रहा है मैं भारत विश्व गुरु बने इसमें आने वाले नए भारत को राष्ट्रभक्ति की प्रेरणा देने की जवाबदारी और जिम्मेदारी मेरी है मैं आने वाले नए भारत को सदैव राष्ट्रभक्ति की सच्ची प्रेरणा देना चाहता हूँ पिछली पीढ़ी के बलिदान से इसके लिए मैं एक हाल बनाना चाहता हूँ जहां अपने छब्बीस कुंटल धरोहर को मैं स्थापित कर सकू और आने वाले नए भारत को राष्ट्रभक्ति की प्रेरणा दू मैंने जीवन भर 26 साल के सिक्योरिटी के जीवन में 24 सिक्योरिटी की ड्रेस पहन ली और दो नौकरियां की मैंने मैं ने सिक्योरिटी से जो भी पैसा कमाया वो सारा पैसा मैंने इस अपने शहीद संग्रह पर खर्च कर दिया शहीद हाल बनाना मेरी हैसियत नहीं है मैं देश के प्रधानमंत्री से व आम नागरिकों से संगठनों से यह आह्वान करता हूँ कि वो मुझे एक शहीद हाल बना कर दे जहां मैं इस अपने इस धरोहर को मैं रख सकूँ जय हिंद जी जे प्रकारे जे

द्वारा अपील करवा मान ली कैमरा पर्सन संजय रश्मि राणा रक्ता सूरत